अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज का व्लॉग हम आपको दिखाने वाले हैं। हमारा मुर्गा माशाल्लाह से फिट हो चुका है। जो बीमार हो रहा था, मैंने आप सबको बोला दोस्तों दुआएं करो, तो आज भी मैं उसे मेडिसिन देने वाला हूँ और उसे रोटी वगैरह खिलाने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, मेरे पास आया खड़ा, आपको मैं भी दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, ये हमारे पास आया खड़ा हमारा राजा। अभी हम इसको ये रोटी डालेंगे। तो मैंने पानी रखा था, ये सब चूज़ों ने मिलकर गिरा दिया है। ठीक है, ये 3 भाई की सारी पलटन आई हुई है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह से हमारा मुर्गा फिट हो चुका है काफ़ी हद तक, वरना दोस्तों ये बहुत ज़्यादा बीमार हो गया था। ठीक है, हमने इसको मेडिसिन वगैरह दी है, तो अभी भी इसे मैं एक खुराक देने वाला हूँ। पहले रोटी खिला लूँ, फिर इसे खुराक देते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं अपने राजा को हाथ में खिलाने वाला हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से हाथ में खा रहा है। और 3 भाई की पलटन भी आ चुकी है। बस करो भाई, ख़त्म हो गई है। तो दोस्तों 3 भाई के जो है ना चूजे सारे यहाँ फिर रहे हैं। तो ये हमारा राजा है बड़ा। ठीक है दोस्तों, तो ये देखो नीचे से माशाल्लाह खा भी रहा है और उनको पड़ी भी जा रहा है। यार ऐसा काम ना करो भाई, प्यार से खाओ सब। तो दोस्तों ये देखिए माशाल्लाह से अब कितने हेल्दी एक्टिव हो चुके हैं। माशाल्लाह से खुद ब खुद ही हाथ पे खा रहा है। उस दिन खा नहीं रहा था, इसलिए बड़ा निवाला उठा लिया। ओए रुक भाई, रुक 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 देता हूँ तुझे, रुक जा। तो ये देखिए दोस्तों हमारे हाथ से खा रहा है माशाल्लाह से हमारा राजा। ठीक है, देख भाई की पलटन पीछे देख रही है, मैं भी उन्हें आवाज़ दूंगा तो रुकेंगे नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, मैं एक एक निवाले से हाथ में डाल के दे रहा हूँ, ये खा रहा है। लो भाई तुम भी खाओ। दोस्तों ये उनको खाने के लिए नहीं देने जा रहा है, ये खुद ही खा। ओए ओए ओए, 200 दाव लोग आ गए सारे, चलो भाई भागो तुम। वो तो सारे एकदम पड़ जाते दोस्तों। हमने इसको जाना और फिर दोस्तों इसको मेडिसिन भी करनी है। हमारा राजा माशाल्लाह से काफ़ी खूबसूरत हो चुका है और आपके सामने हेल्दी एक्टिव भी हो चुका है दोस्तों। बीमार था ये, अब बिल्कुल फिट है आप सबकी दुआओं के साथ दोस्तों। और भी दुआ करना, ये हमारा और भी फिट हो जाए। अभी थोड़ा सी रह रहा है दोस्तों, ठीक है, लेकिन ये काफ़ी हद तक फिट हो चुका है। ये देखिए माशाल्लाह से अब खुद खा पी रहा है, वरना दोस्तों 2 से 3 दिन जो है ना मैंने इसे अपने हाथ से खिलाया, 3 महीने से खिलाया और इसे मेडिसिन भी देते रहे हैं। ठीक है, अब इसको हमने ये खिला दी है रोटी। ठीक है, अभी मैं इसे पानी पिलाने वाला हूँ। तो मैं पानी ले आया हूँ, उसके लिए हमारी गैया भी शोर डाल रही है, इसको भी अभी लेके आते हैं। पानी पी ले भाई, पी ले पानी। दोस्तों पानी नहीं पी रहा है, ये रोटी मांग रहा है। ये ले भाई रोटी खा, इधर मुँह कर रहा है, दोस्तों को भी दिखा दो रोटी खा रहा है। तो दोस्तों इसके साथ ये जो 3-4 पड़ जाते हैं ना, ये आसरा नहीं करते। मैं और भी रोटी ले आया हूँ काफ़ी सारी। ठीक है, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह से काफ़ी हेल्दी एक्टिव हो चुका है। ठीक है, और अभी मैं इसे देने वाला हूँ एक मेडिसिन वाली गोली। ठीक है, दो देनी दोस्तों, 2 हैं, एक इसकी कमज़ोरी की और एक इसको मोशन लगे हुए हैं दोस्तों उसकी। ठीक है, लेकिन अभी मेरे पास एक ही है, मैं दूसरी मेडिकल से लेके आगे इसको खिलाऊँगा। तो अभी मैं पहले इन्हें रोटी तसल्ली से खिला लूँ। ठीक है, मैं कहीं आ रहा हूँ। तो दोस्तों अब हम एक भाई के चूज़ों को भी खिलाने वाले हैं सबको। ठीक है, ये सब खा लेते हैं ताकि इन सबका पेट भी भर जाए। तो अभी दोस्तों हम चलते हैं। हमारी पीली रानी आज उसकी तबीयत ठीक नहीं है, उसको बड़ी रानी ने मारा है। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, वो केज के अंदर खड़ी है। ठीक है, तो थोड़ी उसकी तबीयत ख़राब है दोस्तों, चलाए उसके पास चलते हैं। चले आए हूँ। ठीक है, इसकी तबीयत बेचारी की काफ़ी ख़राब है और हमारे से डर भी रही है दोस्तों। इसके अंडे भी ज़ाया हो गए। ये देखें माशाल्लाह से कितने मज़े से दोस्तों रोटी खा रही है, आप चेक करें। ये मैंने इसे अभी रोटी डाली है। ठीक है, इसकी बेचारी की तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई दोस्तों, मौसम चेंज हो रहा है, आज फिर बारिश आई थी हमारे यहाँ पर। ठीक है, तो इसकी बेचारी की थोड़ी तबीयत ख़राब है, कुछ इसे बड़ी रानी ने मारा है, तो इस वजह से थोड़ी डाउन हो गई है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इधर हमारी बच्चियाँ को भी पता नहीं क्या हो गया, बारिश आने की वजह से ये भी दोस्तों थोड़ी सी बीमार हो गई है। ये देखें, लेकिन अब तंदुरुस्त है। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों अब काफ़ी फिट है। हमने डॉक्टर को बुलाया था, तो फिर इनसे इसकी मेडिसिन करवाई है, तो अब बिल्कुल फिट है। वरना दोस्तों ये काफ़ी बीमार हो गए थे और कमज़ोर भी हो गई थी। ठीक है, तो इसको अब चारा वगैरह हम दे रहे हैं, तो अब ये बिल्कुल ऐसा ऐसा ठीक हो जाएगी। तो इसके साथ ये इसकी मम्मा खड़ी है। ठीक है दोस्तों, ये आप चेक करें माशाल्लाह से हमारी बड़ी गई है अपनी, और बहुत फ्रेंडली है, बड़ी फुल शरीफ है दोस्तों, कुछ भी नहीं कहती, जैसे मर्जी इसके साथ प्यार करते रहो दोस्तों, खेलते रहो। ठीक है, सारे दिन हम इसके साथ खेलते रहते हैं, आप चेक करो माशाल्लाह से, और काफ़ी अच्छे साइज़ में भी है बड़ी, और हमें कुछ भी नहीं कहती दोस्तों, चाहे हम इसे जहाँ मर्जी से पकड़ लें, मुंह से पकड़ लें दोस्तों, इसका दूध वगैरह भी छोड़ लेते हैं दोस्तों, कुछ भी नहीं कहती। ठीक है, फुल फ्रेंडली है बड़ी, तो वो हमारी बहुत अच्छी गई है दोस्तों। इसको हमने बच्चा पाला था, बिल्कुल छोटा सा था हमारे पास ये, तो तब से हम इसे पाल रहे हैं, तो इसकी खिदमत कर रहे हैं, तो अब ये हमें कुछ भी नहीं कहती, बिल्कुल फिट है। गई जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल फिट है दोस्तों। अभी इसका हम दूध निकालेंगे थोड़ी देर तक। तो ये देखिए दोस्तों, ये इसका दूध है। ठीक है, तो अभी माशाल्लाह से हम इसके नीचे दूध निकालेंगे। आया दोस्तों, दूध इसका थोड़ी देर तक आएगा, जब इसका हम बेटा छोड़ेंगे दोस्तों। ये इसका बेटा खड़ा हुआ है। ठीक है, तो चले आए दोस्तों, हम अभी अपने राजा को ना वो देते हैं मेडिसिन। आए दोस्तों, जल्दी आओ भाई, जल्दी आओ। हाँ, तो दोस्तों हमने राजा को पकड़ लिया, अभी हम इसको देने वाले मेडिसिन। ठीक है दोस्तों, तो मेडिसिन मेरे हाथ में है, ये देखें, ये गोली मैं इसे अभी दूंगा, तो ये फिर अल्हम्दुलिल्लाह से शाम तक सेट हो जाएगा। चलो भाई, ये लो भाई, ले लो दोस्तों, इसको मैंने गोली दे दी है। तो आपका भी कोई अगर दोस्तों मुर्गा वगैरह या कोई भी दोस्तों आपका जानवर बीमार हो, तो दोस्तों ये हमारा बहुत प्यारा राजा है बड़ा, ये देखें, इसके पूरे पल्ले वगैरह खूबसूरत है, बहुत अच्छी खूबसूरती में है बड़ा। तो ये हमारे मिनी ज़ू में लेके आए थे दोस्तों, हम अपने मिनी ज़ू की शान के लिए। तो ये माशाल्लाह से हमारे मिनी ज़ू में न्यू परिंदा ऐड हुआ है। ठीक है, तो दोस्तों गैया भी शोर डाल रही है, कह रही मुझे भी ले आओ, मुझे भी ले आओ।
तो ये माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत हमारा मुर्गा है, बट अब हम इसे छोड़ देते हैं थोड़ी देर तक, इसे एक और मेडिसिन देंगे। तो दोस्तों आए, आपको मैं पिजन दिखाता हूँ और बर्ड्स दिखाता हूँ। दोस्तों आए, आ जाए। तो दोस्तों हमारे ग्रीन चिकन और जो है सामने आए खड़े हैं, क्योंकि हमने वो जो है ना बॉक्स उतार दिए, इस वजह से ये पेयर ही सामने आया खड़ा, आप देख रहे हो। तो अभी पीछे गया है हमारे रिंग नेक के पेयर भी इधर आए हुए थे दोस्तों, ये देखिए बर्तन में बैठा हुआ पानी पीने के लिए। तो ये हमारे ब्लैकी है, एक नीचे उतरा हुआ है, ठीक है, ये चेक करें, और एक ब्लैकी ऊपर गया हुआ है, ये देखिए माशाल्लाह से हमारा ग्रीन चिकन। और दोस्तों फिर आ गया हमारे पास, मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ, ये देखिए माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है और बहुत शरारती भी है बड़े, ठीक है, चेक करें माशाल्लाह से दोस्तों, बहुत खूबसूरत परिंदे हैं बड़े, ठीक है। और हमारे ये चूज़े सब शरारती चूज़े, असील चूज़े, ठीक है दोस्तों, ये चेक करें, ये जो है ना नीचे से कीड़े वगैरह खा रहे हैं और दाना वगैरह खा रहे हैं जो हमारे बर्ड्स का गिर जाता है, ठीक है। तो इसके साथ साथ दोस्तों हमारा रिंग नेक का भी एक पेयर जो ब्रीड पे आया हुआ है दोस्तों, वो भी आज क्रॉस होते हुए देखा, हालांकि बहुत गर्मी है फिर भी वो हो रहा है, ये चेक करें, ये देखिए, ये ब्रीडर पेयर है हमारा, और ये अब ब्रीड पे दोबारा आया चुका है, ठीक है दोस्तों। दूसरी रानी के बच्चे भी आ गए, ये बड़ी रानी के बच्चे भी आ गए, ठीक है। और पीछे हमारी पीली रानी भी आ चुकी है, ये देखें, और बाहर हमारा राजा फिर है, ये हमारा कश्मीरी रहा है बड़ा दोस्तों, आप चेक करें कितना खूबसूरत है माशाल्लाह से। साथ जो है रिंग नेक है, और ये जो है ये ब्लैकी हैं बड़े, ठीक है। तो ये कश्मीरी राज जो है बहुत उतावला वो पड़ा, कह रहा है मुझे बाई निकालो दोस्तों, ये टेम टूम कोई नहीं, लेकिन फिर भी शरारतें करता है। इसके साथ जो रिंग नेक है वो हैंड टेम है बड़ा, और ग्रीन चिकन और पता नहीं क्या कह रहा है, हमें कह रहा है बॉक्स दो, लेकिन भाई बॉक्स नहीं दूंगा मैं तुम्हें, इतनी गर्मी है दोस्तों, बॉक्स दे के मैंने अपने बर्ड्स की थोड़े खतरे में डाला, ठीक है। ये देखिए ये पेड़ आ गया हुआ है, ठीक है, दोनों को दोस्तों रिंग लगा हुआ है, और दोनों हेल्दी एक्टिव भी हैं, कलर इनकी चेक करो। चलो भाई दोस्तों, ये टेम भी थे पहले, अब नहीं है, ठीक है। तो ये देखें, ये हमारे ग्रीन रिंग नेक के ब्रीडर पेयर हैं सब के सब। तो इनको आज मैं सब्ज़ी वगैरह कोई भी नहीं डाल रहा, क्योंकि कोई सब्ज़ी है ही नहीं, तो डालूंगा कहाँ से। तो इनको फ़िलहाल जो आज दाने डाल के दाने पे गुजारा करवाएंगे। इसका जो मेल है पीछे गया हुआ है, उधर हमारी गैया बहुत छोड़ डाली, उसको अभी हम घास डाल के बाहर लेके आते हैं, फिर वो चारा वगैरह खाएगी। तो ये देखिए सब के सब रिंग नेक के ब्रीडर पेयर है हमारे। अल्हम्दुलिल्लाह से सीज़न जल्दी आ जाएगा, जैसे सीज़न आएगा फिर हम इनसे ब्रीड भी लेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे सारे रिंग नेक पिजन जो है फिट हैं बड़े। तो ये दोस्तों सब बती भाई की पलटन आ चुके हैं, ठीक है। आप चूज़े चेक करें, ये सब घर के निकले हुए चूज़े हैं, ठीक है। तो ये बड़ी रानी के चूज़े हैं बड़े, इस टाइम ये टुकड़े वगैरह में मुंह मार रहे हैं, पीछे हो भाई, टुकड़े ज़ाया ना करो तुम, ये गैया के टुकड़े हैं बड़े। तो ये सब के दोस्तों सब जो है ना अब लड़ाई करने लगे आपस में, तो हम ये नहीं चाहते कि लड़ाई करें। इनमें दोस्तों ये 3 मुर्गियाँ बड़ी, ये तीनों, बाकी ये 4 मुर्गे हैं बड़े, ये भी है, ये भी मुर्गा, ये बाईस जितने भी सारे मुर्गे, और गैया का चारा हो चुका है, ठीक है। अभी गैया भी आ जाएगी थोड़ी देर में। और हमारा राजा जो हमारे मिनी जू के अंदर आया हुआ, ठीक है, ये देखें सामने, वो भी कीड़े वगैरह खा रहा है अभी, जिसको हमने मेडिसिन दी है, रोटी वगैरह खिलाई है इसको। तो अब इंशाल्लाह ये बहुत जल्दी फिट हो जाएगा, वरना दोस्तों ये कितना डाउन हो गई इसकी तबीयत, मैंने आपको पिछले व्लॉग में भी दिखाई थी। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह पाक का शुक्र है, ये बिल्कुल फिट हो चुका है, ठीक है। तो सेहतमंद खड़ा है। बाकी हमारे बर्ड्स भी सब आल ओके है, ये देखें। ब्लैकी हमारा आज पिंजरा तोड़ने की कोशिश कर रहा है, पता नहीं क्या चक्कर है, इसने एक तार तोड़ भी दी ऊपर से भी। और ये देखें, ये मैंने अभी कल बांधी थी, तो ये आज फिर किसी वारदात के चक्कर में। भाई जाना कहाँ है तुमने, यहाँ से उड़ के कहाँ जाओगे, तुम्हें बाहर कोई खाना मिलेगा, यहाँ तो खाना भी मिल रहा है, पानी भी मिल रहा है। दोस्तों हमारा शेरू भी आ गया, और अभी गैया भी आ जाएगी। दोस्तों हमारी पीली रानी जो है केज के अंदर जा रही है, पता नहीं क्यों जा रही है केज के अंदर, आज इसकी तबीयत ख़राब है थोड़ी सी, तो ठीक है। तो दोस्तों आज हमारा राजा बिल्कुल फिट है, तो आज चूज़ों सब बार बार मार रहा है, यार अपनी मम्मा के पास ना हो। ये देखें अब मस्ती करता हुआ फिर रहा है, ठीक है। ये हमारे सैन में दोस्तों बहुत सारे चूज़े भी फिर जाना। ये देखें यार, पीली रानी ने बड़ी रानी के बच्चों को मारा है, क्योंकि बड़ी रानी ने पीली रानी को मारा, इस वजह से पीली रानी उसके बच्चों को मार रही है। ये उसके बच्चे फिर हैं, ये देखिए सब बाहर भाग गए। तो ये हमारा राजा खुद ब खुद पानी पी रहा है, क्योंकि अभी मैंने इसे मेडिसिन दी थी, तो पी ले भाई, पी ले तो पानी पी सुकून से। ये दोस्तों ये सब चूज़े आ गए। फाइनली दोस्तों हमारी छोटी गैया यहाँ आ चुकी है, ठीक है। घास के ऊपर अभी घास खाएगी, इसकी काफ़ी तबीयत ख़राब हुई थी, लेकिन अभी से मेडिसिन दी है, तो ये बिल्कुल फिट हो चुकी है, ठीक है। तो ये हमारा शेरू घास खा रहा है, ठीक है। ये देखिए हमने शेरू को भी खा। फाइनली दोस्तों हमारा शेरू घास खा रहा है, ठीक है, बड़े मज़े से। और अब ये हमारी गैया भी आ चुकी है, ठीक है। अभी हम इसका दूध निकालेंगे। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों पसंद आई तो दोस्तों लाइक लाजमी कर देना, और फ्रीज पेट यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं कल, तब तक के लिए दीजिए दोस्तों इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।